अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं जैद निसार मेमन और आज का हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं बोया BY-MM1 सीरीज़ का माइक्रोफोन। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइज़ हम इसको अभी अनबॉक्स करेंगे और हम देखेंगे कि इसके अंदर हमें क्या क्या दिया हुआ है। पहले तो हम इसका सीरीज़ देख लेते हैं। ये है बोया BY-MM1 सीरीज़ का माइक और यहाँ पे हमें बताया गया है कि ये कंपेटेबल है विद स्मार्टफोन, टैबलेट एंड योर फ़ोन, योर डिजिटल कैमरा एज वेल। सो हम इसके फ़ीचर्स कम्प्लीटली देख सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसने सारे फ़ीचर्स और स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं। ये है जी बेसिकली कार्डोइड, मुझे नहीं पता इसका प्रोनाउंस क्या है, कार्डोइड क्या है कहा जाता है इसे। बेसिकली कार्डोइड माइक ये होता है कि आपके ये शॉटगन माइक्स होते हैं जो आपके फ्रंट से वॉइस को बहुत ही अच्छे से कैप्चर करते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा बोया का अपना दिया हुआ है, स्क्रैच कार्ड नंबर होता है। यहाँ पे आप बोया की साइट से जाके देख सकते हैं कि ये आया आपका प्रोडक्ट बोया से वेरीफाइड है भी या नहीं। तो आए अभी इसको हम देख लेते हैं। ये है बोया का विंडशील्ड कवर और इसके साथ इसका माइक्रोफोन है इसके अंदर। ये हम देखें, ये है इसका जी शॉटगन माइक्रोफोन और ये इसका जी विंडशील्ड कवर है। इसके साथ ये इसका हॉट शू दिया हुआ है, ये इजीली माइक्रोफोन में कनेक्ट हो जाता है। ये कनेक्ट हो जाता है आपके किसी ट्राईपॉड में अगर आप स्मार्टफोन से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, या तो किसी कैमरा में अगर आप किसी डिजिटल कैमरा से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। और इसके साथ हमें दो केबल्स देखने को मिल रहे हैं। ये इसका TRRS केबल है जो कि स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट हो जाता है। अगर आप अपने स्मार्टफोन के साथ रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो ये जैक आपका कनेक्ट हो जाता है माइक्रोफोन के साथ और ये आपका जैक कनेक्ट हो जाता है आपके फ़ोन के साथ। और यहाँ पे एक दिया हुआ है कैमरा के लिए, एक अदद ऑडियो जैक दिया हुआ है। अगर आप कैमरा के साथ रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो ये आपके माइक्रोफोन और कैमरा के लिए दिया हुआ है, अगर आप किसी डिजिटल कैमरा से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। और ये एक इनका बोया का एक लेदर पाउच दिया हुआ है जो कि बोया की तरफ से है ताकि प्रोडक्ट आपका इजी टू कैरी हो जाए। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी। तो गाइज़ ये जो आप रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं ये विदाउट दिस बोया माइक है। ये आगे इसके बाद की जो आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे वो इस माइक के साथ सुनेंगे ताकि व्यूअर्स को अंदाज़ा हो सके कि इस माइक के साथ कैसे आवाज़ आती है और बगैर इस माइक के कैसे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो अभी आपको अंदाज़ा हो जाए। तो गाइस अभी जो आप ये रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं ये है बोया BY-MM1 सीरीज़ के माइक्रोफोन के साथ कनेक्टेड रिकॉर्डिंग है। इसमें आपको टोटली फ़र्क फ़ील हो सकता है कि इससे पहले आवाज़ कैसी थी और अभी आवाज़ कैसी है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये इजीली कंपैटिबल है विथ योर ट्राइपॉड्स एंड योर कैमरा एंड स्मार्टफोन। सो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो। थैंक यू सो मच।